जोहार नमस्कार। मैं वैद्य गंगाराम मांझी आप सबों के बीच आज फिर से उपस्थित हूँ एक ऐसे फूल वाले पौधे के साथ जो दोस्तों हमें फूल एवं सुगंध तो देती ही है, साथ ही हमें कई रोगों से रोग मुक्त भी करती है। तो दोस्तों मैं आज बात कर रहा हूँ इस गेंदे की पौधे की। दोस्तों सर्दी हो या जुकाम, खांसी हो या बवासीर या फिर माताओं एवं बहनों के श्वेत प्रदर एवं रक्त प्रदर ही क्यों ना हो, दोस्तों यह गेंदे का पौधा सबको दूर करती है। तो दोस्तों आप इसका प्रयोग कफ, खांसी एवं श्वास रोगों में इसके 15 से 20 ग्राम फूलों को कुचलकर 5 से 7 काली मिर्च के साथ एवं स्वाद अनुसार थोड़ी गुड़ मिलाकर इसको आप काढ़ा बनाकर प्रातः सायं खाली पेट या फिर सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम पीते हैं तो दोस्तों आपको कफ, खांसी एवं श्वास रोगों से बिल्कुल छुटकारा मिलता है। और दोस्तों आप माता एवं बहनों के प्रदर रोगों में इसके ताज़े पत्तों का सोरस निकालकर 15 से 20 ml की मात्रा में प्रातः सायं खाली पेट सेवन करावें। और दोस्तों आप चोट लगने एवं कट जाने से निकलने वाले खून के बहाव को बंद करने के लिए आप इसके पत्तों को पीसकर लेप लगावें। तो दोस्तों ये थे गेंदे के पौधे के कुछ औषधीय गुण एवं प्रयोग। धन्यवाद।